अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाएंगे जिंजर कैंडी। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी विंटर्स चल रहे हैं। विंटर्स में तो अभी हर घर में कोल्ड, कॉफ़, खांसी, सर्दी होते ही रहते हैं और ये जिंजर कैंडी हमारे कोल्ड, कॉफ़, खांसी में बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। चलिए जिंजर की कैंडी हम बनाना स्टार्ट करते हैं। जिंजर कैंडी बनाने के लिए मैंने लिया है जिंजर 50 ग्राम, जिसे मैंने छील के काट लिया है। गुड़ 100 ग्राम, पिसा हुआ चीनी, 1/4 टेबलस्पून नमक, 1/4 टेबलस्पून हल्दी। नमक और हल्दी हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। कोल्ड कॉफ में हमें इससे बहुत राहत मिलती है। सबसे पहले जिंजर को हम पीस लेंगे बिना पानी यूज़ किए हुए। बिल्कुल स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। आप देख सकते हैं मैंने अदरक का पेस्ट बना लिया है। आप भी अदरक को जब पीसे उसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। चलिए अब हम अदरक कैंडी बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए मैंने एक पैन लिया। आप फ्लेम को बिल्कुल मीडियम रखें। चलिए अब कढ़ाई में हम पिसी हुई अदरक को डालेंगे और इसे 1 मिनट तक सौटे करेंगे। एक मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम गुड़ को ऐड करेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। हमारा गुड़ मेल्ट हो चुका है। इसे हम कंटिन्यू चलाएंगे ताकि नीचे लगे ना। फ्लेम हम मीडियम ही रहने देंगे। 2 मिनट मैंने इसे पका लिया है। अब इसमें हम हल्दी और नमक को ऐड करेंगे और इसे 1 मिनट तक पका लेंगे। हमारा कैंडी बनके तैयार हो चुका है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए छोड़ दें। उसके बाद एक बर्तन लें, उसके ऊपर थोड़ा सा घी को लगा लें। उसके बाद एक चम्मच से कैंडी का शेप बनाते जाएं। सपा कैंडी बना के आप इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दें। कैंडी हमारे ठंडे हो चुके हैं। इसके ऊपर अब हम पिसी हुई चीनी डालेंगे। इसे हम अच्छे से कोट करेंगे। हमारी जिंजर कैंडी बनके तैयार है। आप भी ज़रूर ट्राई करें। विंटर्स में इसके बहुत ज़्यादा ही फ़ायदे हैं। कोल्ड कॉफ में इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। आपकी कोल्ड कॉफ बहुत जल्दी आराम हो जाएगी। ये बनके तैयार है। आप इसे बच्चों को भी ज़रूर दें। बच्चों को बहुत ज़्यादा ही पसंद आएगी और कोल्ड कॉफ में बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। आप भी ज़रूर ट्राई करें। इसे आप चाहे तो 1 मंथ तक स्टोर करके रख सकते हैं। लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें।